अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़ैर फ्रॉम एसयूटेक एंड वेलकम बैक टू अनदर पीसी बिल्ड वीडियो। आज जो हम पीसी बनाने जा रहे हैं ये एक 2 लाख रुपए की पीसी बिल्ड है, जिसके अंदर आपको सबसे पहले ओवरव्यू दूंगा कंपोनेंट्स का। तो हम यूज़ करें Core i5 12th जनरेशन विद RTX 3050 MSI वेंटस, और इसको वन बाय वन हम डिटेल के अंदर सारे कंपोनेंट्स को भी डिस्कस करते हैं, उनकी प्राइसिंग के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। इससे आपको ये फ़ायदा होता है कि आपको करंट जो मार्केट की प्राइसेस हैं उसका भी एक आइडिया हो जाता है। बाय द वे यू कैन गेट फ्री कोटेशंस फ्रॉम अस एज वेल। आपको मार्केट आइडिया अगर बेहतर लेना है उसके लिए आप हमारा इंस्टाग्राम एंड फेसबुक विजिट कर सकते हैं। नाउ कमिंग टू द कंपोनेंट, सबसे पहले हम यूज़ कर रहे हैं इसमें जो i5 12400 है, ये इनको पड़ा है 40,500 रुपये का, जो कि मार्केट में बहुत अच्छा रेट इन्हें पड़ा है। इस टाइम मार्केट 44,000 तक तकरीबन चल रही है, और उस हिसाब से देखा जाए तो एक बहुत अच्छी प्राइस मिली है। अगर प्रोसेसर की टेक्निकल स्पेक्स की बात करें तो ये 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर है, और इस टाइम पे मिड रेंज मार्केट को डोमिनेट कर रहा है। उसकी वजह ये है क्योंकि जो रेंडरिंग की परफॉर्मेंस हो जाए, गेमिंग की हो जाए, जो भी आपका यूज़ है उसमें ये हर एक अच्छा ऑलराउंडर है बेसिकली। तो एक आप भी अपने बिल्ड के लिए एक अच्छा ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं बाय गोइंग फॉर दिस प्रोसेसर। इसके अलावा जो हम मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं, वी आर यूजिंग द Gigabyte B660M DS3H 4 रैम स्लॉट का मदरबोर्ड है, और कम प्राइस के अंदर ज़्यादा फीचर्स आपको इसमें मिलती हैं जो कि और मदरबोर्ड्स आपको नहीं देते। और अगर देखा जाए तो ये भी एक किस्म का मार्केट में इस टाइम पे शॉर्ट हुआ है, बिकॉज ऑब्वियसली ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपको मिल रहा है। इसके अंदर 4 रैम स्लॉट्स हैं, NVMe की स्लॉट्स हैं, PCI की स्लॉट्स अच्छी मिल रही हैं, तो उस लिहाज से एक अच्छा मदरबोर्ड है। इसके अलावा वी आर गोना कम टू द रैम। हम यूज़ कर रहे हैं इसमें Corsair Vengeance Pro SL 16GB 3600 MHz की, और इसकी जो लुक्स हैं Vengeance Pro SL की पर्सनली मुझे ज़्यादा अच्छी लगती हैं एज़ कम्पेयर टू Vengeance Pro RGB, और परफॉर्मेंस तो ऑब्वियसली इट्स वन ऑफ द बेस्ट रैम्स आउट देयर इन द मार्केट, तो उस लिहाज से एक अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा वी आर यूजिंग जो NVMe है हमारी, उसमें हम यूज़ कर रहे हैं Kingston की NV1 250GB, और बजट रैम्स के अंदर अगर डिस्कस करें 7,000 रुपये की पॉइंट ऑफ व्यू में अगर देखा जाए तो एक अच्छा ऑप्शन है। रीड राइट स्पीड भी इसकी काफ़ी डिसेंट है, तो ये हम इसके साथ पेयर कर रहे हैं। साथ में वी आर यूजिंग द Seagate Barracuda 1 TB हार्ड ड्राइव। ये इनको 6,500 रुपीज़ की पड़ी है, प्लस इसके अंदर 1 ईयर की लोकल वारंटी मिलती है। ऑब्वियसली ये जितने कंपोनेंट्स आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, ये सारे 1 साल की लोकल वारंटी के साथ हैं, सो यू आर कवर फ्रॉम दैट साइड एज वेल। नाउ कमिंग टुवर्ड्स द ग्राफिक्स कार्ड, हम इसके अंदर द मेन हाईलाइट ऑफ ऑब्वियसली जो हम इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं MSI Ventus RTX 3050 यूज़ कर रहे हैं 2X, और ये इनको पड़ा है 84,000 रुपीज़ के अंदर। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी डिसेंट है, एक अच्छा ऑप्शन है इन दिस प्राइस पॉइंट, 1 ईयर लोकल वारंटी के साथ ऑफ कोर्स, तो ये इसके साथ पेयर करें। नाउ लास्टली जो इसके अंदर पावर सप्लाई है, वी आर यूजिंग Corsair CV650, और ये 12,500 रुपये की आजकल हुई हुई है, और 80+ ब्रोंज इसकी एफिशिएंसी है। ये कार्ड्स अप टू 3060 Ti सपोर्ट करती है आराम से, तो एक अच्छा ऑप्शन है 12,500 रुपये के अंदर। अगर आप देखें तो इस आई डोंट थिंक देयर इज़ अ बेटर ऑप्शन अवेलेबल अदर दैन दिस पावर सप्लाई इन द मार्केट, तो यू कैन ऑप्ट फॉर दिस एज वेल। नाउ लास्टली let's talk about the case. We are using Deepcool CG560. ये केस 4 फैंस के साथ आता है, 3 RGB फैंस एंड 1 नॉन RGB फैन एट द बैक। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ऑब्वियसली Deepcool इज़ एन इंटरनेशनल ब्रांड, बहुत ही सॉलिड बिल्ड क्वालिटी मिलती है अच्छे फीचर्स के साथ, एक बहुत अच्छा केस है इन 13,500 रुपीज़ ओनली। आई डोंट थिंक कोई इससे बेहतर ऑप्शन आपको मार्केट में मिलेगी, अच्छी लुक्स के साथ, अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ और अच्छी फीचर्स के साथ। तो ये हम इसके साथ हम पेयर कर रहे हैं, तो होपफुली ये सारा कंप्लीट होता है तो आपको हम शेयर करेंगे। नाउ लेट्स टॉक अबाउट इफ़ यू वांट टू प्लेस ऑर्डर फॉर दिस बिल्ड एज वेल, तो उसके अंदर यू कैन रीच आउट टू अस ऑन आवर इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सएप, और आप भी हमारे साथ हमारी एसयूटेक फैमिली में शामिल हो सकते हैं।
सो फाइनली हमारा जो पीसी इस टाइम पे कम्प्लीटली असेंबल हो चुका है, जिसके अंदर आपने जैसे देखा है A to Z सारे हमने कंपोनेंट्स को फिट इन किया है एंड उनकी प्रॉपर तरीके से वायर मैनेजमेंट किए। अब इसके अलावा जो है, इफ़ यू गाइज आर लुकिंग फॉर सिमिलर पीसी बिल्ड्स, और इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं आपका भी पीसी हम बनाए, तो यू कैन डेफिनेटली कॉन्टैक्ट अस ऑन आवर व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक और वेबसाइट, जहाँ पे भी आपको फीजिबल लगे। इसके अलावा नाउ कमिंग टूवर्ड्स द फाइनल लुक ऑफ द पीसी, सबसे पहले तो दिस इज़ द पीसी जो कि कम्प्लीटली इस टाइम असेंबल हो चुके हैं, एंड इसको ऑन करके लेट मी शो यू गाइस। सो द बीस्ट इज़ रेडी। 200K का पीसी बिल्ड है जो कि इस टाइम पे फुली रेडी हो चुका है, और अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत अच्छा उसकी लुक भी आ रही है, और परफॉर्मेंस तो वैसे ही इसकी टॉप ऑफ द लाइन है। तो एक और चीज़ जो मुझे करनी है इसके अंदर, विच इज़ वेरी सेटिस्फैक्ट्री, यस, लव डूइंग दैट। अच्छा, इसके अलावा एज आई टोल्ड यू गाइज इनिशियली, इसके अंदर जो केस है डीपकूल का CG560, इसके अंदर 4 फैंस हमें कंपनी देती है, जिसके अंदर 3 फैंस जो है हमारे पास RGB कंट्रोलेबल हैं, एक फ़ैन नॉन RGB होता है बैक पे। और इसकी मैं आपको फ्रंट से लुक दिखाऊं तो दिस इज़ द लुक फ्रॉम द फ्रंट। आपको सिनेमैटिक शॉट्स के अंदर भी ये नज़र आएगा प्रॉपर तरीके से। इसके अंदर जो आपके फ़ैन्स हैं तीनों फ्रंट पे, इनकी आप जो लाइट्स हैं और जो इसमें RGB है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। डिफरेंट फंक्शंस है इसके अंदर RGB कंट्रोल करने के, सिंगल लाइट पे भी हो जाता है, और वेरियस फंक्शंस विच यू कैन एक्सप्लोर योरसेल्फ एज वेल। तो अगर खाली केसेस चाहिए हो, वो भी हमारे पास डीपकूल की सारी लाइनअप अवेलेबल है। अगर पीसी बिल्ड करवाना हो, दैट इज़ पॉसिबल एज वेल। सो दिस इज़ द होल पीसी बिल्ड। आई होप यू गाइज लाइक्ड इट, और अगर आप सिमिलर पीसीज रिक्वायर करते हैं, यू कैन डेफिनेटली रीच आउट टू अस, और वी विल gladly help you guys out with all of your tech needs. So what are you waiting for? Try us now and game up with SUTech. Thank you so much. راكب الهبل انا بيه مش هفهمك انا جي فين صاحبتك انا دي شفت ازاي